बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज हम मौजूद हैं अपने एक बहुत ही प्यारे दोस्त की घर की छत पे और इन्होंने ये सारी सेटिंग अपनी घर की की हुई है और ये बहुत शौकीन है कबूतरों के, बहुत ज़्यादा। और वीडियो को फुल वॉच करें, लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल पे क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। थैंक यू सो मच। वीडियो को फुल वॉच करें और अपने कमेंट्स को शेयर करें मेरे साथ।